ये एक बड़ी सड़क थी जहां गाड़ियां रुकती नहीं थीं। शोर बहुत था। सड़क के किनारे एक छोटा सा कुत्ता खड़ा था, डरा हुआ। अचानक एक इंसान ने उस जानवर को देखा। एक नज़र ने सब कुछ कह दिया, डर भी, उम्मीद भी। इंसान ने दिल में सोचा, मैं इसे अकेला नहीं छोड़ूंगा। गाड़ियां तेज थीं मगर नीयत मजबूत थी। गाड़ियां तेज थीं मगर नीयत मजबूत थी। आखिरकार वो महफूज जगह पर पहुंच गए। जानवर की खुशी ने इंसान का दिल भर दिया। ये सिर्फ मदद नहीं थी, ये दोस्ती थी। इंसानियत आज भी जिंदा है, बस एक कदम की दूरी पर।